अस्सलाम वालेकुम लेडीज एंड जेंटलमैन, वेलकम टू बेबी बाजार। बेबी बाजार लाइव के बच्चों के लिए बहुत ही जबरदस्त भरपूर वैरायटी मिलेगी आपको स्टफ टॉयज में। इसके अलावा भी आपको और बहुत से आर्टिकल्स मिलेंगे। हमारे कलेक्शन में वेबसाइट पे भी लिस्ट किए गए हैं। प्राइसेस बहुत ही रीजनेबल हैं। डिलीवरी चार्जेस हमारे एडवांस में लिए जाते हैं, बाकी तमाम अमाउंट कैश ऑन डिलीवरी। इसमें आपको बॉयज एंड गर्ल्स के तमाम के आर्टिकल्स मिलेंगे। एक से एक बढ़ के आर्टिकल है, बहुत ही खूबसूरत है। अगर आप भी अपने बच्चों के लिए इस तरह के स्टफ टॉयज ऑर्डर करना चाहें, प्रोफाइल पेज के बॉयज सेक्शन में व्हाट्सएप का नंबर, वेबसाइट का लिंक अवेलेबल है, वहां से डायरेक्ट ऑर्डर भी कर सकते हैं। हमसे रब्ता करके आप अपना ऑर्डर बुक करवा सकते हैं। बहुत शुक्रिया।